नमस्कार पशुपालक साथियों। कई भाइयों के कमेंट आ रहे थे, भाई गिर गायें दिखाओ। लो जी, आप भाइयों के कमेंट के आधार पर मैं वीडियो लेकर कह रहा हूँ गिर गाय की। तो भाई साहब, कौन सा ब्याह था इसका? दूसरा ब्याह जयसिंह भाई। कितने दिन की ब्याही होगी? 9 दिन की ब्याही होगी जयसिंह भाई। आज कितना दूध तैयार है? 17-18 किलो दूध तैयार है मौके पर। 17-18 किलो दूध आज मौके पर तैयार है। चाहे कोई आड़ा के 4 टाइम दूध तो लो भाई, पूरी संतुष्टि करके ले जाना भाई। साथ में बछड़ा है? हाँ जी, बछड़ा। अच्छा अच्छा, कितना दूध निकाल देगी? 23-24 किलो दूध खुला कर दे जयसिंह भाई। अच्छा, कोई भाई नु का भाई 24 किलो दूध तैयार करके दे दो। तैयार करके भी दे दें जयसिंह अच्छा, भाई। तो रेट क्या है इसका? 1.25 लाख सवा जयसिंह भाई। लाख रुपये। तो ईब ले लो, अच्छे दूध तैयारी पर ले लो। 1.25 लाख रुपये में गाय आप ले सकते हो भाई।